खाती पीती हूँ, डॉक्टर ने परहेज बताया था अभी 2 महीने पहले ही जस्ट। मैंने एक डॉक्टर को दिखाया, बोला आप एक तरह से शोकेस की गुड़िया हो। मैंने रहने दो सर, कोई दिक्कत नहीं है, मुझे जाने दो। मेरे खुद के डॉक्टर से जिससे मैं मिली थी, लेकिन मैं अपने प्रोडक्टों के रिजल्ट की वजह से आज सबके बीच में खड़ी हूँ, सबसे स्वस्थ खड़ी हूँ। मुझे तो ये पता है जो ताकत है स्लीपियस की है, इसके लिए मैं धन्यवाद करना चाहती हूँ। ये ठीक ही नहीं है, यहाँ से कमाती भी बहुत है। ओके, थैंक यू। क्या नाम है मैडम आपका? कमलेश। मेरा नाम कमलेश है, मैं राजाखेड़ा से बिलोंग करती हूँ। मेरी 2006 में बेटी हुई थी, जब से मेरा जापा बिगड़ा था। मैं इतनी थी, मैं 8-10 लाख रुपए खर्च हो चुके थे, मेरा सांस नहीं जा रही थी, मुंह से कफ और खून आता था, ऐसे बूढ़े बूढ़ों को आता है जैसे। लेकिन जो सोमेश्वर और कांता मैम से जब मुलाकात हुई तो मैंने सोचा मैं 10 लाख के लिए तो एक बार जुआ और खेलती हूँ 4000 का। हमारे साथ तो जुआ खेलते हैं सर, मैंने यकीन न करना, इम्यूनोडॉग और लीवो और पंचतुलसी, ये 3 चीजें यूज की है मात्र 2 महीने। तो आज तक खून नहीं तो खून देगा, ना ही कब आया और ना ही सांस रही, इसलिए। और यहाँ से 1.25 लाख कमा भी चुकी हूँ। थैंक यू सो मच, थैंक यू, बहुत बढ़िया। हाँ जी सर, क्या नाम है? नाम सतपाल सिंह जी। और सर यहाँ पर मुझे दौरे पड़ते, दौरा लिया था मैंने। 22 साल दौरा खाई दौरों की डॉक्टर की, लेकिन डॉक्टर दौरे नहीं हुए। और यहाँ से मैं करीब 2.5-3 साल हो गई, मैं अभी तक हॉस्पिटल बुखार तक नहीं गया हूँ। मतलब आपको दौरे पड़ते थे? 22 साल दौरा खाई। 22 साल से? ओके, आपने हमारी दवाई कितने दिन खाई है? करीब 3-4 महीने खाई। 3-4 महीने। अब आपको जिस दिन से दवाई खाई है, कभी दौरे पड़े? दौरे में बुखार तक नहीं आया मुझे। साल में 3 बार। अच्छा, कितने रुपए खर्च किए थे हमारे साथ? 25-30 हजार रुपए। 25,000। कमा कितनी लिए? 5 लाख लड़की थी, शादी और 11 साल हो गए, बच्चे नहीं हुए थे, उसको एक बच्चे को उंगली दूंगा। मेरी बेटी का लीवर खराब हुआ था, डॉक्टर ने मना कर दिया, मैंने जयपुर में दिखाया था, मैंने फिर यहाँ पे इलाज कराया था। लेकिन वहाँ से मैं इतना ले चुका हूँ मैं, तो डॉक्टर ने मैंने यहाँ से किया रिपोर्ट देगा, तो डॉक्टर ये लीवर इतना जल्दी सही कैसे हो गया? धन्यवाद दोस्तों। इनसे तो वैसे बिल ना 1-8 करोड़ का बनता, पूरा खानदान ही ठीक कर लिया। अरे अचानो, और कमाना हमारे साथ थे वो अलग। तो यहाँ तो आम के आम और गुठलियों के है या नहीं? चलो, थैंक यू सो मच आपके प्यार के लिए। मेरा